स्टेशन, ये फील्ड है। यहाँ से बोर्ड देख सकते हो और टिकट काउंटर है जो कि लोकल के लिए है, जैसे कि धनबाद बोकारो ट्रैवल करने के लिए, रांची ट्रैवल करने के लिए यहाँ से आप टिकट ले सकते हो। और हम लोग का भी टिकट एक बनाना है जो